वेलकम फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो शुरू करें उससे पहले कुछ बातें मुझे आपसे शेयर करनी है, क्योंकि आप हमारे परिवार की तरह ही हैं। एक कमेंट आया था, मैं जब अपना मेल चेक कर रहा था तो उस पे, सर आपकी वीडियोस नहीं आ रही हैं, आप लोग चिंता करते हैं। ये मुझे बहुत अच्छा लगा कि कम से कम परिवार का और भी सदस्य हैं हमारे परिवार के जो हमारी चिंता कर रहे हैं। देखिए, सब कुछ सही चल रहा है, जीवन में थोड़ी बहुत परेशानी आ ही जाती हैं, लेकिन आपने कमेंट किया तो इससे जो है और भी ज़्यादा हौसला बंधा मेरा, और भी ज़्यादा मुझे बहुत अच्छा लगा। और आप सब हमारे परिवार की तरह ही हैं। थोड़े बहुत दिनों में एक इंस्टाग्राम पे भी आईडी बना लेंगे, या फिर टेलीग्राम पे एक ग्रुप बना लेंगे, जिससे कि जो है हम लोग और भी ज़्यादा अच्छे से जो है बातचीत कर पाएंगे उसमें। तो अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो देखिए, आज का हमारा जो सेटअप रहेगा वो रहेगा i5 का 10th जनरेशन, मॉडल नंबर है 10400। कई सारे मैंने इस पे बिल्ड कर रखे हैं, लेकिन आज के समय में कितने का बिल्ड पड़ रहा है तो आप देख लीजिएगा। ये पहला ऐसा प्रोसेसर मुझे ऐसा लगा जिस पे बहुत महंगे महंगे पीसीबी बिल्ड हुए, और साथ ही साथ जो ऑफिशियल प्राइसिंग है उसके आसपास जो है अब इसकी प्राइसिंग आ चुकी है। कोई भी ओवर प्राइस अभी देखने को इसमें नहीं मिल रहा है। बात करें इसके कुछ स्पेसिफिकेशन, आपको टोटल 6 कोर इसमें देखने को मिलते हैं, 12 थ्रेड्स आपको देखने को मिलते हैं। मैक्सिमम टर्बो फ्रिक्वेंसी इसकी 4.30 गीगाहर्ट्ज़ तक की है। बेस फ्रिक्वेंसी इसकी 2.90 गीगाहर्ट्ज़ तक की है। 12 एमबी का स्मार्ट कैशे मेमोरी देखने को मिल जाता है। तो लगभग 65 वाट का पावर कंजप्शन देखने को मिल जाता है। 128 GB रैम, 2666 मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी की सपोर्ट करता है ये। इंटेल का यूएसडी ग्राफिक 630 मॉडल इस्तेमाल हुआ है इसमें, जो 1.10 गीगाहर्ट्ज़ तक की स्पीड देता है, यानी कि 1100 मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रीक्वेंसी निकाल के ये ग्राफिक आपको देता है। इंटरनल ग्राफिक से अगर आपका काम नहीं चल रहा है, तो अगर आप ग्राफिक कार्ड लगाना चाह रहे हैं एक्सटर्नल, तो PCI जनरेशन 3rd तक की ग्राफिक कार्ड आप लगा सकते हो। सॉकेट सपोर्ट की बात करें तो LGA 1200 सॉकेट पर चलने वाला ये प्रोसेसर है। तो इसकी ऑफिशियल प्राइसिंग जो है $182 आपको देखने को मिलती है, और $182 को $1.75 का मान के मल्टीप्लाई करें तो 13,650 रुपये के आसपास प्राइसिंग निकल के आती है। और वर्तमान में करंट प्राइसिंग क्या चल रही है, तो ये बहुत देखने वाली बात है। ऑफिशियल प्राइसिंग 13,650 के आसपास निकल के आई, और अभी की जो प्राइसिंग है वो आपको 13,990 देखने को मिलती है वेदांत कंप्यूटर पे। और AMD कंप्यूटर पे बात करें तो 14,150 रुपये देखने को मिलती है। और अमेजोन की अगर बात करें तो 15,949 रुपये देखने को मिलती है। तो अमेजोन की प्राइसिंग हमेशा ही पता नहीं क्यों सेलर जो है वहाँ पे जो भी सेल करते हैं हाई रखते हैं दूसरी वेबसाइटों के मुकाबले। मदरबोर्ड की बात करें तो 11th जनरेशन तक को सपोर्ट करने वाला ये मदरबोर्ड है, जिसमें आप 3200 मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी तक की रैम भी लगा पाओगे। और इस मदरबोर्ड्स की खास बातें अगर जानें तो देखिए, इसमें आपको साइज़ जो आपको मिल रहा है माइक्रो एटिक्स साइज़ मिल रहा है। LGA 1200 सॉकेट पर चलने वाला है। इंटेल के 11 जनरेशन तक के प्रोसेसर ये सपोर्ट कर जाता है, और 2 इसमें रैम स्लॉट दिए गए हैं जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी को सपोर्ट करते हैं। एक PCI जनरेशन 4 का स्लॉट भी है इसमें, और M.2 जनरेशन 3rd तक की लगा सकते हो। USB 3.2 के आपको 2 पोर्ट्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं, और 2.0 के यहाँ पे 4 पोर्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। 1 Gbps वाला जो है आपको लैन का भी सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलता है, यानी कि इतनी स्पीड तक की आपकी लैन जो है सपोर्ट कर जाएगी अगर लैन के थ्रू कनेक्टिविटी ले रहे हैं इंटरनेट की। HDMI का 2.0V वाला मॉडल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो तमाम तरह के आपको जो रिक्वायरमेंट होती है इसेंशियल वाले पोर्ट्स की, वो सब आपको देखने को मिल जाते हैं। बात करें इसकी प्राइसिंग की तो देखिए, AMD कंप्यूटर स्पेस को 5850 रुपये में ख़रीदा जा सकता है। वेदांत कंप्यूटर 5800 रुपये में दे रहा है। अमेजोन पे अभी 6300 6000 से ऊपर चल रहा है, और कुछ समय पहले तक वो 5600 के आसपास सेल होता था। रैम की अगर बात करें तो रैम DDR4 8 GB का अगर परफॉर्मेंस सेटअप बना रहे हैं तो मिनिमम आप 8 GB तक रैम जो है ज़रूर लगाएं। कोई सा भी ब्रांड आप ले सकते हो। 8 GB रैम की अगर बात करें 3200 मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी की ले रहे हैं तो 2799 रुपये की पड़ रही है। देखिए, एक 2666 मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी की 8 GB की रैम है, 2695 की है। 3200 मेगाहर्ट्ज़ तक की रैम 2799 की है। तकरीबन 100 रुपये का अंतर है, और 100 रुपये के अंतर पे आपको फ्रिक्वेंसी ज़्यादा मिल रही है। प्रोसेसर हमारा ज़रूर 2666 मेगाहर्ट्ज़ तक की सपोर्ट कर रहा है। अब देखिए, एक NVMe लगाएंगे 256 GB की NVMe, तो आपको देखने को मिलती है 2850 रुपये की। तो इसमें आपके विंडोज़ वगैरह, सॉफ्टवेयर वगैरह, गेम्स वगैरह अपने जो भी चाहें इंस्टॉल कर सकते हो। स्पीड आपको अच्छी मिल जाती है जब भी कभी आप कोई भी NVMe लगाते हो, तो ज़रूर लगाएं जब भी कोई तगड़े प्रोसेसर इस्तेमाल करें तब।
5 साल की इसमें आपको वारंटी देखने को मिल जाती है। कोई सा भी ब्रांड लगाएं, एक NVMe ज़रूर लगा लें। देखिए पावर सप्लाई इन सभी पार्ट्स को देने के लिए 500 वाट की रखी गई है। 500 वाट इन सभी पार्ट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहेगा। आप चाहो तो 450 वाट भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन 500 वाट जो है एकदम परफेक्ट रहेगा। यहाँ पे जो है एक नॉर्मल सी पावर सप्लाई हमने ली है, जो हमें 1975 रुपये की देखने को मिलती है। 2 साल इसमें वारंटी आपको देखने को मिलती है। एक कैबिनेट की बात करें तो देखिए RGB लुक भी मिल रहा है आपको, और बजट भी सही ठीक ठाक मिल रहा है। 2167 रुपये इसका MRP है। 50 रुपये और इस पर डिस्काउंट हो जाएगा अगर कूपन लगा देंगे, तो 2117 रुपये के आसपास जो है आपको देखने को मिलता है ये। और भी अगर कोई लेना चाहते हैं कैबिनेट तो तमाम तरह के कैबिनेट्स हैं। 3000 तक आपको अच्छी खासी कैबिनेट्स मिल जाती है, और ज़्यादा हैवी लेंगे तो और भी ज़्यादा तमाम तरह के ऑप्शन आपके लिए मिल जाते हैं देखने के लिए। फ़िलहाल अगर इस वाली कैबिनेट की बात करें तो ठीक ठाक कैबिनेट है, और 2117 रुपये के आसपास देखने को मिल जाएगी। बात करें टोटल अमाउंट कितना बैठ रहा है हमारा सभी पार्ट्स का, तो देखिए i5 का DDR4 सेटअप 10400 मॉडल के साथ में हमारा मात्र 6 कंपोनेंट हम लगा रहे हैं, और देख रहे हैं कितने का पड़ रहा है। इंटेल कोर i5 10400 प्रोसेसर हमारा इनबिल्ट ग्राफिक के साथ 13,990 में पड़ रहा है। बहुत अच्छी प्राइसिंग अभी मिल रही है आपको देखने को। MSI का H510MA प्रो मदरबोर्ड जो है 5800 का है। अगर ये वाला मदरबोर्ड आप नहीं लेना चाह रहे हैं तो खाली 10th जनरेशन को सपोर्ट करने वाला भी ले सकते हैं, थोड़ा पैसा और उसमें बच जाएगा। DDR4 8GB की रैम 2666 मेगाहर्ट्ज़ की ले रहे हो तो 2695 रुपये की देखने को मिल रही है। NVMe जनरेशन 3 आपको 256 GB की देखने को मिल रही है 2850 रुपये की। 500 वाट का SMPS आपको 1975 रुपये का। RGB कैबिनेट आपको 2117 रुपये की देखने को मिल रही है। सभी पार्ट्स को अगर जोड़ें तो 29,427 रुपया टोटल आपका बैठ रहा है, जो कि आपका ऑनलाइन रेट है। जब कभी भी कोई भी PC असेंबल करें तो उनको एक बार ऑफलाइन और ऑनलाइन ज़रूर देखें, और सभी पार्ट्स को एक अच्छे से व्यवस्थित करने के बाद इसमें विंडो डला लो। राइजन के प्रोसेसर देखोगे तो कोई भी ऐसा प्रोसेसर नहीं है जो ओवर प्राइस ना चलता हो। इंटेल एक ऐसी कंपनी है जो अच्छे प्रोसेसर कम बजट में दे रही है। तो i5 का 10th जनरेशन एक अच्छा प्रोसेसर है, आप इसके साथ चाहो तो सिस्टम को बिल्ड करा सकते हो। तो देखिए जानकारी होना आज के समय में हर एक पार्ट्स की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि चाहे बिल्ड छोटा हो या बड़ा, जानकारी जो है ज़रूर होनी चाहिए कि मार्केट में अभी क्या क्या प्रोसेसर चल रहे हैं, कितने कितने महंगे महंगे प्रोसेसर बन रहे हैं, महंगे CPU हमारे बन रहे हैं, तैयार हो रहे हैं। तो वो सब भी एक आइडिया लगता रहता है जब कभी भी कोई भी बिल्ड आता है। तो देखते रहिए और सीखते रहिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।